भाई ऑनेस्टली इस गर्मी में कुकिंग का मन ही नहीं करता, पर क्रेविंग्स तो फुल आती हैं। तो मैंने बनाया है ये प्रोटीन तिरामिसू टोस्ट, जिसमें 580 कैलोरीज में 41 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन मिलेगा। सबसे पहले 3 होल व्हीट ब्रेड्स को लो हीट पे 2 से 3 मिनट तक टोस्ट करो, ताकि प्रॉपर क्रिस्पी टेक्सचर आए, और उन्हें एक साइड रख लो। अब मिक्स करो 60 ml ऑफ कोल्ड मिल्क, 1 स्कूप ऑफ वे प्रोटीन एंड हाफ टेबल स्पून कोकोआ पाउडर। अब असेंबली सिंपल है। पहले ब्रेड, फिर सॉस, फिर ब्रेड, फिर सॉस, फिर ब्रेड, फिर सॉस, और लास्ट में ऊपर चॉप बनाना और रिमेनिंग सॉस को ढंग से लेयर करेंगे। और भाई, अगर हाई प्रोटीन डेजर्ट में ऐसा टेस्ट मिले तो क्या ही चाहिए। वीडियो को सेव कर लो, फॉलो और सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना।